महिला आदमी से पूछती है कि क्या तुम 1 महीने के लिए मेरे बॉयफ्रेंड बन सकते हो अगर मैं तुम्हें ढेर सारे पैसे दूं? आदमी बिना कुछ सोचे समझे हाँ बोल देता है। आदमी और महिला एक साथ रहने लगते हैं। एक दिन महिला आदमी के ऑफिस में जाकर उसे एक गिफ्ट देती है। महिला कहती है कि इसे तुम अपने बर्थडे पर देखना। आदमी मान जाता है। महिला आदमी को बाहर ले जाकर बताती है कि हमें अब ये रिश्ता खत्म करना होगा। आदमी बोलता है कि अभी तो सिर्फ 2 हफ्ते हुए हैं। महिला बताती है कि हाँ, लेकिन अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। आदमी यह सुनकर बहुत दुखी हो जाता है। आदमी वह डब्बा खोलता है और देखता है कि उसमें एक लेटर और क्रेडिट कार्ड है। लेटर में महिला ने लिखा था कि मेरे पास सिर्फ 1 महीने का समय बचा था क्योंकि मुझे कैंसर है और ये बचा हुआ समय मैं तुम्हारे साथ बिताना चाहती थी। आदमी यह पढ़कर रोने लगता है।